जानवरों का हमला करना किसी बुरे सपने से कम नहीं है और सबकी यही ख्वाहिश होती है कि उनके साथ ऐसा कभी भी ना हो। लेकिन असलियत तो ये है कि अगर आप कहीं जंगलों में हैं तो कोई ना कोई जरूर आपका इंतजार कर रहा होगा ताकि वो आपको शिकार बना सके। ऐसे समय पर आप सिर्फ तभी बच सकते हैं जब आपको इन सभी चीजों की जानकारी हो। तो चलिए आज देखते हैं, अगर आपके ऊपर ऐसा कोई अटैक हो जाएगा तो आप उसके लिए कितने ज्यादा तैयार होंगे। डरावना कायोटी। जरा सोचिए, अब जंगल के बीचों बीच आप हाइकिंग कर रहे हैं और इतने में आपके सामने कायोटी आकर खड़ा हो जाता है। वो आपको देखता है और आपको देखकर घर आने लगता है, लेकिन वो आपकी तरफ बढ़ता नहीं है। आपके हाथ में एक पत्थर है और कायोटी भी कुछ ज्यादा दूर नहीं है। आपके हिसाब से सबसे ज्यादा सेफ क्या होगा? ए, कायोटी के सर पर पत्थर फेंकना। बी, कायोटी के शरीर पर पत्थर फेंकना। सी, कायोटी के पैर के पास जमीन पर पत्थर फेंकना। शायद आपको लग रहा होगा कि उसके शरीर पर पत्थर फेंकना समझदारी होगी, लेकिन ये कायोटी आपके ऊपर हमला करने का कोई साइन नहीं दिखा रहा है। हाँ, उसका गुर्राना थोड़ा खतरनाक है, लेकिन शायद वो बस आपको दूर रहने के लिए कह रहा है। लेकिन अगर आप उसके ऊपर वार करेंगे तो वो भी आपको नहीं छोड़ेगा। अगर आपका वार जमीन पर होगा तो शायद कायोटी इससे डर जाएगा और वहां से भाग जाएगा, और ज्यादातर यही होता है। जैसे ही पत्थर जमीन पर पड़ता है, कायोटी यहाँ से भाग जाता है और आप फिर से सुरक्षित हो जाते हैं। आजाद छूटा हुआ मूस। अब इस जर्नी में आप एक नाव की सवारी कर रहे होते हैं, क्योंकि आपको एक बर्फीले जंगल के किनारे पर वो नाव उतार देती है और आप वहां बिल्कुल अकेले होते हैं। जैसे जैसे आप जंगल के अंदर जाते हैं, आपको अपने आगे से एक अजीब सी आवाज सुनाई देती है और फिर आपको ये दिखता है मूस का बच्चा। और उससे भी बुरी बात यह है कि उसके पीछे उसकी माँ खड़ी हुई है और वो बहुत ही अजीब सा बर्ताव कर रहे हैं। उसकी माँ नीचे से सीधा आपकी ओर देख रही है। क्या ये आपके ऊपर हमला करने वाली है? आपको जल्द पता लगाना होगा कि वो क्या करना चाहती है। अब आप क्या करेंगे? ए, उधर ही खड़े होकर इंतजार करेंगे कि अब वो क्या करेगी। बी, जमीन पर जमी हुई 25 इंच मोटी बर्फ में से भागने की कोशिश करेंगे। सी, अपने पीछे मौजूद नदी में कूदकर तैरने की कोशिश करेंगे। अगर इस मूस की माँ आपके ऊपर हमला करने वाली होगी तो शायद तैरना सबसे अच्छा ऑप्शन नहीं है। सबसे पहली बात तो जैसे ही आप पानी में कूदेंगे आप हाइपोथर्मिया का शिकार हो जाएंगे, और दूसरी बात, मूस तैरने में बहुत अच्छे होते हैं। वो आपके दूसरे किनारे पर पहुंचने से पहले ही आपको पकड़ लेंगे। गिरी हुई बर्फ बहुत ज्यादा हो गई होगी जिसमें से आपका भागना लगभग नामुमकिन होगा, और साथ ही एक मूस के लिए ये बर्फ तो कुछ भी नहीं है। उसको दिक्कत आती है जब बर्फ कम से कम 40 इंच मोटी हो, तो इसीलिए ये वाला ऑप्शन भी काम नहीं आने वाला। लेकिन इस समय दोनों ही चीजों की जरूरत नहीं है। इस मूस ने अटैक करने का कोई भी साइन नहीं दिखाया है। सर झुकाना हर बार कोई चेतावनी नहीं होती, इसीलिए सबसे बेहतर होगा कि आप खड़े होकर पहले अच्छे से देख लें कि आगे वो क्या करने वाला है, इससे पहले कि आप कोई गलत कदम उठा लें। बावली हो चुकी मूस की माँ। अब जब आप शांत रहने की कोशिश कर रहे हैं तो आपने गलती से चीख मार दी है, जिससे कि बच्चा मूस डर गया है और उसकी माँ ये देखकर बहुत ज्यादा गुस्से में आ गई है। उसके कान पीछे की तरफ हो गए हैं और उसकी आंखें बड़ी हो गई हैं, साथ ही उसकी जीभ भी बाहर आ गई है। अब आप क्या करेंगे? ए, उस मूस को लोरी सुनाने लग जाएंगे। बी, उसके ऊपर मुट्ठी भर के पत्थर फेंकेंगे। सी, चीखेंगे, चिल्लाएंगे और हाथ खोलकर कूदने लग जाएंगे। अगर आप एक गुस्से में आ रखी मूस के ऊपर पत्थर मारने जाएंगे तो फिर आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं होगा। उसके पैर इतने ताकतवर होते हैं कि वो आपको गिराकर आपके शरीर की हड्डियां भी तोड़ सकती है। तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल बकवास है। बहुत ज्यादा आवाज करके उसको डराना भी गलत ही होगा, क्योंकि उसको लगेगा शायद आप उसके बच्चे को डरा रहे हैं। लेकिन धीमी और प्यारी आवाज निकालना इस समय पर सबसे ज्यादा समझदारी वाली बात होगी। शायद आपको ये सुनने में अजीब लग रहा हो, लेकिन लोरी गाने से आपकी आवाज बहुत ज्यादा रिलैक्सिंग हो जाती है, जिससे कि वो मूस शांत हो जाएगा और फिर आप आराम से आगे बढ़ सकते हैं। सही रास्ता चुनना। कुछ मील चलने के बाद अब आप देखते हैं कि जिस रास्ते पर आप चल रहे थे वो आगे 3 रास्तों में बंट गया है। इनमें से कौन सा रास्ता सबसे ज्यादा खतरनाक है जिस पर आपको नहीं जाना चाहिए? ए, वो रास्ता जिसके आगे 30 फीट की ढलान है और जिसमें कांटे लगे हुए हैं। बी, वो रास्ता जहां पर बहुत सारे केकड़े खड़े हुए हैं। सी, या वो रास्ता जहां पर बीच में मरा हुआ हिरन पड़ा हुआ है।
हालांकि देखने में केकड़े बहुत ज्यादा खतरनाक लग रहे हैं, लेकिन ये इंसानों के लिए हानिकारक नहीं होते, तो इसीलिए वो रास्ता आपके लिए ठीक ही होगा। ऐसा ही 30 फीट वाली ढलान के रास्ते के साथ है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो शायद उसके बीच में पत्तों द्वारा एक रास्ता बनाया गया होता है कि आप उतर सकें। ये थोड़ा रिस्की है, लेकिन ऑप्शन सी इतना खतरनाक नहीं है। ये एक आधा खाया हुआ है जिसको किसी भालू, शेर या लोमड़ी ने खाया होगा, और पूरी उम्मीद है कि या तो वो यहीं आसपास होंगे या फिर जल्दी अपना खाना पूरा खत्म करने आ रहे होंगे। इसलिए अगर आप अपने ऊपर हमला करवाना चाहते हैं तभी आप ऐसे जानवरों के पास जाइएगा। शेर से पंगा। आसान रास्ते से नीचे उतरकर जब आप जमीन पर आए तो आपको अपने पीछे से एक आवाज आई। जैसे ही आप पीछे मुड़े, अब बाल बाल शेर के पंजे से बच गए आप। और ये एक पहाड़ों पर रहने वाला शेर था। अभी आपके ऊपर बस हमला करने वाला है, तो फिर आप क्या करेंगे? ए, जमीन पर गिरकर मरने का नाटक करेंगे। बी, बहुत ज्यादा शोर मचाते हुए उस पर पूरे हौसले से हमला करेंगे। सी, कुछ और तरीका अपनाकर उससे बचने की कोशिश करेंगे। पहाड़ी शेर आपके ऊपर हमला करता है तो उसका मकसद आपको मारना होता है, इसीलिए आपको अपनी जान किसी भी हाल में बचानी होगी। आप अपनी पूरी हिम्मत से उसके साथ लड़के और आसपास से किसी चीज से उसके मुंह पर मार दीजिए। अगर हो सके तो आप अपने पैर को उसकी गर्दन पर रखकर उसको नीचे की तरफ दबाइए, जिससे उसकी सांस रुक जाए। इस चीज के बाद या तो वो शेर वहीं पर मर जाएगा या फिर वहां से बचकर भाग जाएगा। अब बचकर दिखाओ। दुर्भाग्य से आपका शेर को डराकर भगाने वाला प्लान खराब हो गया है और उसने आपके ऊपर हमला कर दिया। अब आपको समझ नहीं आ रहा कि आप क्या करेंगे, तो उससे बचने के लिए आप कौन सी पोजीशन लेंगे? ए, नीचे लेटकर बॉल की तरह लिपट जाएंगे। बी, मुंह के बल नीचे लेटे हैं और अपने हाथों और पैरों को खोल लेंगे। सी, पीठ के बल नीचे लेटकर अपने हाथों को अपनी गर्दन पर रख लेंगे। शायद आपको बॉल की तरह लिपट जाने वाला ऑप्शन सबसे आसान लग रहा होगा, लेकिन इससे शेर के सामने आपकी गर्दन होगी, जहां पर सबसे नाजुक नेसेस होते हैं। और क्योंकि ये शेर अपने शिकार को झटके से मारना चाहते हैं, इसलिए ये सबसे पहले गर्दन पर वार करते हैं। तो उसका मतलब है कि अगर आप नहीं बच सकते पहाड़ी शेर के सामने, आपको अपनी गर्दन बचानी चाहिए, जिससे कि वो आपको मार ना सके और खुद ही शांत हो जाए। इस तरह से वो बार बार कोशिश करने पर थक जाएगा और वहां से चला जाएगा। तब मैं आपको लकी कहूंगा। खतरे को भगाना। जब आप शेर के पंजे से अब बच चुके हैं तो आप सबसे पहले सुरक्षित होने की कोशिश करेंगे, लेकिन हो सकता है कि रास्ते में और भी ऐसे पहाड़ी शेर हैं। सौभाग्य से आपके सामने एक बैग पड़ा है जिसके अंदर 3 चीजें हैं। इनमें से आप कौन सी चीज का इस्तेमाल पहाड़ी शेर को भगाने के लिए करेंगे? ए, घंटी, जो कि जैसे जैसे आप चलेंगे वैसे वैसे बजेगी। बी, एक स्प्रे कैन। सी, कुछ बिल्ली जैसे दिखने वाले खिलौने। सबसे पहले तो अगर आप इन शेरों से बचना चाहते हैं तो खिलौनों को भूल जाइए। भले ही उनको जू में खिलौने से खेलना पसंद हो सकता है कि वो इन खिलौनों को देखकर और ज्यादा भड़क जाए, इसीलिए बेहतर होगा कि आप इनको फेंक दें। जहां तक बात रही स्प्रे की, तो उससे शेर को कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा, पर हाँ, ये पक्का है कि शेर डरकर भागेगा नहीं, इसीलिए इसका भी आपको कुछ ज्यादा फायदा होना नहीं वाला। इसलिए इससे भी आपको कुछ ज्यादा फायदा नहीं होने वाला। इस समय पर सबसे ज्यादा काम आने वाली चीज है घंटी। आप यही सोच रहे होंगे कि घंटी से तो आसपास के जानवर उल्टा चौंक कर और भी ज्यादा चौकन्ने हो जाएंगे। तो आप सही सोच रहे हैं और हमें यही करना है। ज्यादातर हमले इसलिए होते हैं क्योंकि जानवर किसी चीज से डर जाते हैं। अगर आप पहले से जानवरों को बता देंगे कि आप आ रहे हैं तो वो आपको देखकर डरेंगे नहीं, और साथ ही इन जानवरों को लोहे की आवाज से डर लगता है, जिसका मतलब है हो सकता है कि वो आवाज सुनते ही वहां से भाग जाए और अभी आपको अपना खाना नहीं बनाएंगे। असली बोर। चलिए, अब आपने बहुत सारा रास्ता उस घंटी के सहारे निकाल लिया है, लेकिन अब आपके सामने एक नई मुसीबत आ खड़ी है। कहीं जंगल के बीच से आपके सामने एक जंगली बोर खड़ा हो गया है, जिसके लंबे लंबे दांत हैं, जो आपकी तरफ तेजी से भाग रहा है। अब आपको सोचना यह है कि आप अपनी जान बचाने के लिए क्या करेंगे। ए, जितनी तेज हो सके उतनी तेजी से भागेंगे। बी, पेड़ पर चढ़ जाएंगे और उसके जाने का इंतजार करेंगे। सी, उस जानवर को किसी चीज से मारने की कोशिश करेंगे। अगर आप उसेन बोल्ट नहीं हैं तो मैं आपको एडवाइस जरूर करूंगा कि भागने की कोशिश ना करें। ये जानवर
30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भागता है, जो कि वर्ल्ड रिकॉर्ड से भी ज्यादा है। इसका मतलब है कि आप सिर्फ अपनी टांग ही तोड़वाने वाले हैं, उसको मारना है, जो कि बहुत ही हिम्मत वाला काम है। लेकिन इसके लिए आपको बहुत ही कुछ मजबूत सी चीज चाहिए होगी। अगर आप इस जानवर को किसी टहनी से मारने की कोशिश करेंगे तो वो पागलपंती होगी, क्योंकि ये कुछ ज्यादा ही मोटे होते हैं। इसके बाद तो फिर आपको भगवान ही बचा पाएगा। आपके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन होगा कि तेजी से पेड़ पर चढ़कर इसको डराने की कोशिश करें। अगर ये आपके चीखने पर भी ना भागे तो घबराइए मत, आप सुरक्षित हैं। ये भी कुछ समय में बोर होकर चला जाएगा। शेर का कहर। इतने सारे हमलों से बचने के बाद जब आप इस ट्रिप से वापस आते हैं तो आप फिर से अलग ट्राई करने के लिए अमेरिकन रेन फॉरेस्ट चले जाते हैं। लेकिन अभी आप सिर्फ हैकिंग करके 1 मील ही आगे आए हैं कि आपको अपने पीछे से कोई आवाज आई। इससे पहले कि आप कुछ कर पाते, आपके कंधों पर इतनी तेज धार गिरती है जिससे कि आप सीधा जमीन पर गिर जाते हैं। आपके ऊपर एक जगुआर ने हमला किया है, जिनको कि सबसे तेज शिकारी माना जाता है। जब आपके कंधे पर एक जगुआर चढ़ा हुआ हो और आप जमीन पर लेटे हुए हैं तो आप अपने हाथों की मदद से बचने के लिए क्या करेंगे? ए, अपनी गर्दन को ढक लेंगे। बी, अपने सर को ढक लेंगे। सी, अपने चेहरे को ढक लेंगे। क्योंकि आप अब जमीन पर लेटे हुए हैं, तो अगर आप अपने हाथों से अपने चेहरे को ढकेंगे तो आपका पिछला हिस्सा पूरा खाली होगा और शायद आपकी गर्दन को ढकने से एक पहाड़ी शेर के हमले से आप बच सकते हैं। लेकिन जगुआर ऐसा नहीं होता। जगुआर गर्दन की बजाय अपने शिकार के सर के ऊपर हमला करते हैं। उनके पंजे और जबड़े इतने मजबूत होते हैं कि वो शिकार के सर में इतनी देर तक मारते हैं कि उनकी हड्डियां टूट जाती हैं और उनके दांत सीधा उसके भेजे में जाकर घुस जाते हैं। इसीलिए आपको सबसे पहले अपने सर को बचाना चाहिए, भले ही वो उस वजह से आपके हाथ पर चोट क्यों ना आ जाए। आपके बचने के ज्यादा चांस नहीं होंगे, लेकिन हो सकता है कि शायद परेशान होकर वो जगुआर वहां से चला जाए। ऐसे सिचुएशन में आपको बहुत ज्यादा लकी माना जाएगा, क्योंकि जगुआर का शिकार को छोड़कर जाना लगभग नामुमकिन सा है। हिप्पोपोटामस का डर। अब जब आप रेन फॉरेस्ट से डरकर भाग आए हैं तो आपका मन कर रहा है कि आप अफ्रीका जाकर थोड़ा समय बिताएं, लेकिन लगता है कि आपकी किस्मत ज्यादा ही खराब है। अभी आपको यहाँ ज्यादा समय भी नहीं हुआ है कि आपकी अच्छी खासी जिंदगी फिर से डर में बदल गई है। आपके सामने एक बहुत ही गुस्से वाला हिप्पोपोटामस खड़ा हुआ है, जो कि सीधा आपकी तरफ भागते हुए आ रहा है और उसका मुंह खुला हुआ है। अब आप यहाँ से जिंदा कैसे बचेंगे? ए, खुद को उससे ज्यादा ताकतवर दिखाकर। बी, ऐसे पेड़ पर चढ़कर जहां पर की एक बहुत ही नुकीली चोंच वाला पक्षी बैठा हुआ है। सी, तालाब में कूदकर खुद को घास से ढककर छुपने की कोशिश करके। अगर आप गलती से भी वहां पहुंच जाएं जहां हिप्पोपोटामस अक्सर रहते हैं तो कभी भी घास और पानी के आसपास बिल्कुल न जाएं। ये जानवर खुद को गर्मी की धूप से बचाने के लिए पानी और घास के बीच में जाकर बैठ जाते हैं और अगर आप ऐसे में उस जगह को जाएंगे तो भैया आपका सामना और भी ज्यादा गुस्से वाले हिप्पोपोटामस से होगा। और अगर आप खुद को बड़ा दिखाने की कोशिश करेंगे तो वो भी आपके काम नहीं आने वाला, क्योंकि देखा जाए तो एक मर्द हिप्पोपोटामस का वजन 4.5 टन होता है और उनका मुंह इतना ताकतवर होता है कि वो अपने मुंह से तरबूज को भी कुचल सकते हैं। लेकिन ये जानवर पेड़ पर नहीं चढ़ सकते और अक्सर पक्षी इंसानों की तरफ इतने गुस्से में नहीं रहते, जिसकी वजह से आपके लिए ऊपर चढ़ना सबसे सही तरीका होगा। अगर गलती से वो पक्षी आपके ऊपर हमला कर भी दे तब भी वो उस हिप्पोपोटामस के हमले से काफी कम दर्दनाक होगा। रास्ते में हाथी। कुछ घंटे इंतजार करने के बाद अभी हिप्पोपोटामस वापस चला गया है और आप अपने दोस्त को बाय बोलकर नीचे उतर गए हैं। लेकिन आगे जाते ही आपके सामने 3 रास्ते आते हैं। हर रास्ते पर एक हाथी खड़ा है, लेकिन अब आपको देखना है कि इनमें से कौन सा आप पर वार नहीं करेगा। अब आप पीछे भी नहीं जा सकते, क्योंकि पीछे से हिप्पोपोटामस ने आपको फिर से देख लिया है और वो आपकी तरफ भाग रहा है। तो आप कौन से रास्ते से जाएंगे? ए, जहाँ पर हाथी की आंखें बड़ी हैं, वो बिल्कुल शांत खड़ा है और उसके कान पीछे की तरफ हो रखे हैं। बी, जहां हाथी की आंखें अभी बंद हैं, उसकी पूंछ लटक रही है और वो अपने कान हिला रहा है। सी, जहां हाथी बहुत ही शांत लग रहा है लेकिन उसके सर से कुछ टपक रहा है। अगर इनमें से कोई ऐसा रास्ता है जो आपको कभी नहीं लेना चाहिए तो वो है तीसरा रास्ता। ये लिक्विड मुस्त के दौरान हाथी के आंखों और कानों के बीच में बने एक ब्रांड के अंदर से निकल रहा है। ये मुस्त मर्द हाथियों में ज्यादातर देखा जाता है।
इसकी वजह से उनके अंदर टेस्टोस्टेरोन की मात्रा काफी ज्यादा हो जाती है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में रहने लगते हैं। कभी कभार जब फीमेल हाथी चेतावनी देती है तो उसके अंदर से भी ये लिक्विड निकलता है, और जब एक हाथी चिता बना होता है तो वो काफी खतरनाक हो जाता है। इसलिए अगर आप कभी हाथी के सर से कोई लिक्विड टपकता हुआ देख लें तो फटाफट वहां से दूर हो जाए। इसके बाद अगर हम बात करें पहली तस्वीर की, तो एक हाथी जिसकी आंखें बड़ी हो रखी हों और कान पीछे हों, वो बहुत ज्यादा टेंशन या स्ट्रेस में होता है। तो इसलिए अगर आप मरना नहीं चाहते हैं तो वहां बिल्कुल मत जाएं। अब हमारे पास रह गया है आखिरी रास्ता, जहां हाथी की आंखें अभी बंद हैं और वो अपनी पूंछ और कानों को हिला रहा है। इन सब चीजों का मतलब होता है कि वो हाथी शांत है। वैसे तो शांत हाथी भी कब क्या कर जाए किसी को नहीं पता, लेकिन बाकी दोनों से तो ये बेस्ट ऑप्शन है। बौखलाया हुआ हाथी। आखिरकार आपने सही रास्ता चुन लिया और आप शांति से उस हाथी के पास से निकलकर आगे आ गए। लेकिन कुछ देर बाद आपका सामना एक गुस्से वाले हाथी से हुआ, जो कि सीधा आपकी तरफ भागता हुआ आया। अब इस समय पर आप मरने से बचने के लिए क्या करेंगे? ए, पेड़ पर चढ़ जाएंगे, बी, 6 फीट बड़े पत्थर पर चढ़ जाएंगे, सी, चोटी के ऊपर भागना शुरू करेंगे। हो सकता है पेड़ पर चढ़ने से आप हिप्पो या बोर से तो बच गए होंगे, लेकिन अगर बात हाथी की हो रही है तो ऐसा नहीं होगा। हाथी अक्सर पेड़ों के ऊपर जोर लगाकर उनको गिरा देते हैं। इसका मतलब है अगर आप पेड़ पर होंगे तो हाथी आपको कुछ ही सेकंड्स में गिरा देगा, और इसलिए पत्थर पर भी आप सुरक्षित नहीं होंगे, क्योंकि हाथी 8 से 13 फीट लंबे होते हैं और उन्हें जोर लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए हाथी से बचने का सबसे आसान तरीका है छोटे पैरों से भागना शुरू कर देना, जिससे कि हाथी आपको चोट नहीं पहुंचा पाएगा, क्योंकि हाथी चढ़ाई करना पसंद नहीं करते। यहाँ तक कि 2006 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने पता लगाया कि सिर्फ चढ़ाई से बचने के लिए हाथी किसी भी हद तक जा सकते हैं, क्योंकि हाथी बहुत भारी होते हैं, इसलिए उनके लिए बैलेंस बनाना बहुत मुश्किल होता है। और इसी चीज का फायदा आप अपनी जान बचाने के लिए कर सकते हैं। अब चलिए, हाथी से भी आपका पीछा छूट ही गया। शार्क का हमला। हाथी के साथ इतना खतरनाक सामना करने के बाद अब आप समुद्र किनारे आराम करने गए हैं, लेकिन अब जब आप सर्फ बोर्ड पर अकेले हैं तो आपको नीचे से एकदम धक्का लगता है। जब आप नीचे देखते हैं तो आपकी ऐसी तैसी हो जाती है, क्योंकि नीचे एक 8 फीट बड़ी बुल शार्क है। ये आपको बार बार धक्के मार रही है और रुकने का जरा भी नाम नहीं ले रही। अब आपको क्या करना चाहिए, या मैं कहूं क्या बिल्कुल नहीं करना चाहिए? ए, अपने नाखून से उसके गिल्स पर वार करना चाहिए, बी, अपने पैर से उसकी नाक पर मारना चाहिए, सी, कुछ नहीं करना चाहिए और वहां से शांति से चले जाना चाहिए। कभी भी इस शार्क से बचकर भागने की कोशिश ना करें। दूसरी शार्क के मुकाबले बहुत ज्यादा गुस्से वाली होती है, क्योंकि इनके शरीर में टेस्टोस्टेरोन की मात्रा ज्यादा होती है, और अगर उन्हें आप पसंद आ गए तो वो आपको छोड़ने नहीं वाली। अगर वो बार बार आपको धक्के मार रही है तो उसने आपको खाने का पूरा मन बना लिया है। अब अगर आप खुद को बचाने के लिए कुछ नहीं करेंगे तो उसे लगेगा कि आपको मारना बहुत आसान है। उसके गिल्स को छीलना या उसकी नाक पर मारना उसको बहुत दर्द पहुंचाएगा, और यही आपके भागने का सबसे सही समय होगा। अपनी जिंदगी के लिए लड़ना। दुर्भाग्य से पूरी कोशिश करने के बावजूद ही शार्क हार नहीं मान रही। उसने आपका सर्फबोर्ड तोड़ दिया है और अब आपको उससे लड़ना पड़ेगा। लेकिन ऐसी लड़ाई जीतने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? ए, उसको बार बार नाक और आंख पर मुक्के मारेंगे, बी, उसको धीरे धीरे मुक्के मारें ताकि ज्यादा इफेक्ट पड़े, सी, शार्क को पकड़ के उसको दबा दें ताकि वो कहीं ना जा पाए। हो सकता है कि आप शार्क के स्किल्स की वजह से उसको आराम से पकड़ ले, लेकिन जितनी तेज वो तैरती है आप संभल नहीं पाएंगे। साथ ही ऐसा भी हो सकता है कि वो आपको लेकर सीधा समुद्र की गहराई में चली जाए। इससे आप डूब सकते हैं या आपके कान भी प्रेशर से फट सकते हैं। तेज तेज मुक्के मारना पानी के नीचे वाटर रेजिस्टेंस की वजह से बने हुए मोमेंटम की वजह से बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इसलिए सबसे अच्छा तरीका होता है धीरे धीरे जोर से मुक्के मारना, जिससे कि पानी में भी शार्क को बहुत दर्द हो। आप जितने ज्यादा मुक्के उसे मार पाएं उतना आपके लिए अच्छा होगा। बचने की तकनीक। आपने शार्क के नाक और आंख पर हाथ पैर मारने के बाद सौभाग्य से शार्क वहां से भाग गई है, और उससे भी बेहतर आपको दूसरी तरफ से स्पीड बोट में कुछ इंसान आपकी तरफ आते हुए दिखते हैं, और शायद उन्होंने आपको देख लिया है, लेकिन उनको आपके पास आने के लिए कुछ समय लगेगा, और वो हो सकता है कि शार्क तब तक वापस आ जाए। तो अब आपके लिए सबसे सुरक्षित ऑप्शन क्या होगा? ए, अपनी लातों को ज्यादा न हिलाते हुए धीरे धीरे उस बोट की तरफ जाना, बी,
तेजी से तैरते हुए उस नाव की तरफ जाना। सी, उस शार्क को ढूंढकर उसके सर के ऊपर से तैर कर जाना था कि वो आपको देख ना पाए। हम मानते हैं कि बुल शार्क की नजर ज्यादा तेज नहीं होती, लेकिन जिस जगह पर उनकी आंखें होती हैं उस हिसाब से उनको सिर्फ अपने मुंह के आगे और अपने पिछले शरीर के हिस्से की तरफ की चीजें नहीं दिखाई देती। इसलिए अगर आप उनके सर के ऊपर से जाएंगे तो वो आपको बहुत अच्छे से देख पाएंगे। तेज दौड़कर जाना भी कोई हल नहीं है। इनके रिसेप्टर बहुत अच्छे होते हैं और ये फटाफट पता लगा लेती है जब पानी के अंदर बहुत ज्यादा आवाज आने लगती है। तो इसलिए अगर आप जल्दी भागने की कोशिश करेंगे तो ये आपका पता उसी समय लगा लेंगे। आपको शायद सुनने में अजीब लगे, लेकिन उस समय पर आपके लिए सबसे बेस्ट होगा कि आप एकदम शांत हो जाएं और धीरे धीरे बोट की तरफ आगे बढ़ें। इस तरह उस शार्क का ध्यान आपके ऊपर नहीं आएगा और अगर वो वापस आ भी गई तो उसको आपसे कोई नुकसान की भावना नहीं आएगी। तो आपका सबसे अच्छा ऑप्शन होगा कि आप अपनी टांगें ज्यादा ना हिलाएं और उस बोट का अपनी तरफ आने का इंतजार करें। मधुमक्खियों का छत्ता। चलिए, समुद्र से तो आपको कुछ लोगों ने बचा लिया। अब आप एक ऐसे किनारे पर आ गए हैं जहां पर आपको 3 डरे हुए लोग लगभग इक्वल डिस्टेंस पर खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं और इन तीनों के बीच में है अफ्रीका की मधुमक्खियां, जिनको की किलर बीज भी कहा जाता है। अफ्रीका की मधुमक्खियां बहुत ज्यादा कलर सेंसिटिव होती हैं और वो किसी भी रंग बिरंगी चीज को देखकर उसको थ्रेट समझ लेती हैं। इनमें से किसी एक व्यक्ति ने ऐसे कपड़े पहने हैं जिसको देखकर मधुमक्खियां भड़क सकती हैं। तो आपको किस व्यक्ति को सबसे पहले चेतावनी देनी चाहिए कि वो वहां से चला जाए? ए, ये व्यक्ति, बी, ये व्यक्ति, सी, ये व्यक्ति। मधुमक्खियों के आसपास सफेद कपड़े पहनना सबसे सही रहता है। हल्के रंग जैसे कि सफेद मधुमक्खियों के लिए न्यूट्रल होते हैं, इसीलिए जो लोग उनकी देखभाल करते हैं वो भी सफेद कपड़े ही पहनते हैं। लेकिन पीले रंग को देखकर मधुमक्खियों को लगता है जैसे ये कोई फूल है और वो उनकी छानबीन करने के लिए उड़कर वहां से चली जाती हैं। लेकिन ये मधुमक्खियां डार्क कलर जैसे कि काले को देखकर चौकन्नी हो जाती हैं और सबसे पहले उसी पर अटैक करेंगी। लेकिन इस बार ये मधुमक्खियां इन तीनों ही लोगों को देखकर भड़क चुकी हैं और अब वो सीधा आपके पीछे आ रही हैं। मधुमक्खियों से भागो। अब जब ये मधुमक्खियां आपके पीछे पड़ गई हैं तो आपको जल्दी ही कुछ सोचना पड़ेगा। आपको बचने के लिए क्या करना चाहिए? ए, 500 मीटर दौड़कर वापस इस समुद्र में कूद जाना चाहिए और यहीं पर छुपे रहना चाहिए। बी, एक ही दिशा में मीलों तक दौड़ना चाहिए। सी, वहां खड़े होकर एक एक करके मधुमक्खियों को मारना चाहिए। भले पर आप जितने भी अच्छे निशानेबाज क्यों ना हो, ये नामुमकिन है कि आप हर मधुमक्खियों को मार लें। अगर एक मधुमक्खी भी आपको काट जाती ना तो वो फेरोमोन्स रिलीज कर देती है, जिससे कि आसपास की मधुमक्खियां भी आ जाती हैं और फिर आपकी मौत पक्की है। और क्योंकि मधुमक्खियों की और इंसानों की दौड़ने की स्पीड एक ही होती है, इसलिए 500 फीट दूर समुद्र के बीच डुबकी मारना भी कोई सही तरीका नहीं है। किलर बीज अपने शिकार को अपने से 1000 फीट दूर तक पकड़ने के लिए उड़ सकती है। तो इसलिए अगर आप पानी में छुपकर उनके जाने का इंतजार भी करेंगे तब भी कुछ फायदा नहीं होने वाला। इसका मतलब है कि आपके पास आखिरी ऑप्शन है, कुछ मीलों तक या फिर लगभग 1320 फीट तक दौड़ लगाएं और सिर्फ उम्मीद करें कि काश आप बच जाएं। सबसे डरावनी लोमड़ी। मधुमक्खियों से बचकर भाग गए आप, जंगल से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप थोड़ा आराम करने के लिए रुकते हैं आपको एक ऐसी आवाज आती है जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आपके बिल्कुल सामने 3 लोमड़ियों का एक झुंड मरे हुए हिरण को घेर कर खड़ा हुआ है। उनमें से एक लोमड़ी हिरण को खा रही है, लेकिन बाकी 2 जो हैं वो आपके आने के इंतजार कर रही थी मानो। आपको देखने से पता चला है कि ये बस कुछ ही पलों में आपके ऊपर हमला करने वाली हैं और आपका बचने का एक ही रास्ता है, 1 मील दूर बना हुआ घर। किस्मत से आपको अपने पास एक .44 मैग्नम मिल जाती है, लेकिन उसमें सिर्फ एक ही गोली है। आमतौर पर आप किसी भी लोमड़ी के ऊपर वार नहीं करेंगे, लेकिन इस समय या तो आप बच सकते हैं या वो। आप बहुत अच्छे निशानेबाज भी हैं, लेकिन ये बताइए कि आप निशाना लगाएंगे किस लोमड़ी पर? ए, वो लोमड़ी जो कि हिरण को खा रही थी। बी, वो लोमड़ी जिसकी एक आंख नहीं है और जो घुर्रा रही है। सी, सबसे बड़ी और डरावनी लोमड़ी। हाँ, मैं मानता हूं अगर कोई लोमड़ी गुर्राने लग जाए तो वो कितना डरावना होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो आप पर हमला करने वाली है। और हाँ, हो सकता है कि अगर आप
सबसे बड़ी लोमड़ी को मारें तो आपका सबसे बड़ा डर खत्म हो जाए, लेकिन भूलिए मत बाकी की 2 लोमड़ियां अभी भी वही हैं। लेकिन उम्मीद यह है कि जिस लोमड़ी को सबसे पहले खाना खाने दिया गया है वो शायद इस झुंड की अल्फा है, जो कि झुंड को लीड कर रहे हैं, जो कि झुंड को लीड करते हैं। और क्योंकि उनके आसपास कोई और लोमड़ी नहीं खा रही, तो हो सकता है कि दूसरा अल्फा मर गया हो। इसका मतलब है कि अगर आप आखिरी अल्फा को भी मार देंगे तो उनका लीडर ही नहीं रहेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि लोमड़ी वहां से भाग जाएंगे, लेकिन क्योंकि वो बहुत ही इंटेलिजेंट जानवर होते हैं और इन्हें भी इमोशंस होते हैं, इसलिए फटाफट अपने अल्फा को देखने के लिए चले जाएंगे कि वो ठीक है या नहीं, और यही समय होगा आपके पास भागने का। ये आपका आखिरी रास्ता है जिससे कि शायद आप बच सकते हैं। आगे तो भगवान ही जाने। क्या ऊपर बताई गई सिचुएशन में आप बच पाए? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताएं। अब क्यों ना ऐसे ही जानवरों से रिलेटेड कुछ और भी ज्यादा इन्फॉर्मेशन ली जाए। अगर आप लेना चाहते हैं, हाँ कहिए। आपको कुछ ऐसी बातें पता है जो कि आप सबको बताना चाहते हैं, तो मुझे ईमेल कीजिए stories@bms.com पर, और शायद हम उसका इस्तेमाल अपनी अगली वीडियो में करें। देखने के लिए शुक्रिया।